Hello everyone, welcome to Arpita Sharma classes. I am Arpita Sharma, your educator, and today I am going to teach you how to decode the newspaper yourself. आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि newspaper को खुद से कैसे decode करते हैं, ठीक है? So let's start the session. Let's understand how to decode the newspaper. So before that, here's a small announcement for all of you. आप लोगों के लिए एक छोटी सी announcement है. As you all know that UPSC CSE prelims 2021 notification has been released and the preliminary examination is going to be conducted on June 27, 2021. So the last date to apply for preliminary examination 2021 will be till 6 p.m. on March 24th. There are total 712 vacancies. You can easily go to UPSC's website upsconline.nic.in. And if you belong to journal category, then candidate should have attained age of 21 years and should be less than 32 years of age on 1st of August 2021. Then only you can apply to this examination. Okay? So, फटाफट से आज के आज आप अपनी registration करवा लीजिए 2021 के examination के लिए क्योंकि notification release हो गई है. I've given you the link also. Also, if you are preparing for 2021 examination, crash courses are being launched in these last 3 months on Unacademy by India's top educators. English batches are there and bilingual. तो total 4 महीने बचे आपके पास. March, April, May and June. 27 June को paper है. You have 4 months. You can do a lot of revision and lot of coverage of syllabus in these 4 months. You can ace this exam in these 4 months. That is guaranteed. So if you want to revise and brush up your leftover subjects, what you can do is you can simply go to Unacademy Plus. I've given you the link in the description box below the video. Subscribe to these batches, which are crash courses, which are going to help you in cracking pre-2021. Also, Unacademy has launched free All India Scholarship Test for all of you. That is going to be conducted on 7th of March 2021, 11 a.m. in the morning. It's a scholarship test. Okay? तो अगर आप इस scholarship test में अच्छा score करते हो, तो इससे क्या होगा? कि आपको मिलने वाला है scholarship in joining the Unacademy Plus batches. आप free में Unacademy Plus को join कर सकते हो, subscription ले सकते हो. अगर आप इसमें rank 1 से rank 10 तक या I guess rank 50 तक लेकर आते हो. ठीक है, उसके बाद आपको डिस्काउंट मिलेगा. सो यूज कोड अर्पिता 10 टू अनलॉक दिस अनअकैडमी कॉम्बैट ऑल इंडिया स्कॉलरशिप टेस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट व्हिच इज गोइंग टू बी कंडक्टेड ऑन 7th मार्च 2021 11 एएम इन द मॉर्निंग. द लिंक ऑफ द सेम इज गिवन बिलो इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स. ओके, तो इसको आप अगर चाहते हो कि स्कॉलरशिप टेस्ट में पार्टिसिपेट करो, अपनी स्ट्रेंथ वीकनेसेस देखो, तो आप जो लिंक मैंने दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस पर क्लिक कर सकते हो. ओके, चलो सो लेट्स स्टार्ट, शुरू करते हैं क्लास. So over here on page number 1, this particular news is not very important. ये news important नहीं है. Politics related news हमारी syllabus के लिए important नहीं होता है. I am teaching you how to read the newspaper. Okay? Now Covaxin shows 81% efficacy, also works against variants. Now this is important. ये important है आपके pre के लिए. ठीक है, this is important for pre and GS paper 3. Alright, so first we are going to filter the newspaper. पहले हम filter करते हैं. ये science and technology से related है, तो आपके paper 3 के लिए भी important है, paper 2 के लिए भी, health के लिए भी important है. Health is also a subtopic of GS paper 2. Okay, science and tech, technological development is important for paper 3. And pre के लिए तो ये दोनों important है ही. ठीक है, now moving forward, आगे बढ़ते हैं. This over here, US think tank रिपोर्ट क्लासिफाइज इंडिया एज पार्टली फ्री. अगेन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. ये न्यूज आपका इंपॉर्टेंट है प्री के लिए. दिस इज इंपॉर्टेंट फॉर प्रिलिम्स. प्री मीन्स प्रिलिम्स. सो देर इज अ रिपोर्ट फ्रॉम अ यूएस थिंक टैंक विच इज नेम्ड एज फ्रीडम हाउस. यहाँ पर आप देखोगे, ठीक है, फ्रीडम हाउस करके यूएस का, जैसे इंडिया थिंक टैंक इज नीति आयोग ना, सिमिलरली यूएस थिंक टैंक इज फ्रीडम हाउस. ओके, एंड इट हैज सेड दैट फ्रीडम्स इन इंडिया हैव रिड्यूस्ड, रिजल्टिंग इन इंडिया बींग क्लासिफाइड एज पार्टली फ्री कंट्री. दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट रिपोर्ट. आपको स्टेटमेंट देकर पूछ सकते हैं कि कौन से रिपोर्ट में ये बात की गई है. ठीक है, सो दिस इज फॉर प्री. फर्स्ट वी आर फिल्टरिंग द न्यूज़पेपर. ठीक है, हम पहले फिल्टर कर रहे हैं. अगेन दिस न्यूज़ इज नॉट इंपॉर्टेंट फॉर योर यूपीएससी. नाउ वॉइसिंग डिसेंट, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. ये जीएस पेपर 2 के लिए काफी इंपॉर्टेंट है न्यूज. This is important for GS paper 2, Polity and Governance. So the Supreme Court has said that voicing dissent against government does not amount to sedition. So here they can ask you what is sedition. आपसे पूछ सकते हैं sedition क्या होता है. ठीक है, और अगर आप किसी भी तरीके के plea के against
अपनी ना यू नो ऑब्जेक्टिविटी आगे उठाते हो कि बोलते हो कि नहीं ये चीज हमें नहीं पसंद, तो वो सिटेशन नहीं होगा। इस तरीके की न्यूज है जो हम अभी पढ़ने वाले हैं। वी आर गोइंग टू स्टडी इट, डोंट वरी। फर्स्ट वी आर फिल्टरिंग। सो पेज नंबर वन वी हैव वन टू एंड थ्री, थ्री इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स टू स्टडी ऑन पेज नंबर वन। मूविंग ऑन टू पेज नंबर टू, पेज नंबर टू पे जाते हैं। पोल रिजल्ट्स आर आंसर टू 5 years बीजेपी इन कॉम्पिटेंस, नो, अगेन नो, नॉट इम्पोर्टेंट, नहीं नहीं है इम्पोर्टेंट। ठीक है, तो पेज नंबर टू पे वी डू नॉट हैव एनी अदर न्यूज। नाउ ओवर हेयर पेज नंबर थ्री, कोविन टॉपिक जो है ये प्रिलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। कोविन के ऊपर थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा। इन द अर्लियर क्लासेस, अर्लियर लेक्चर्स वी हैव ऑलरेडी कवर्ड कोविन। ठीक है, तो इसको थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा, बाकी ये इंपॉर्टेंट नहीं है। अगेन दिस इज नॉट इम्पॉर्टेंट फॉर प्रिलिम्स। यहाँ पर एनजीटी के बारे में थोड़ा पढ़ लीजिएगा, बिकॉज इन 2017, 16, 18 क्वेश्चंस हैव कम ऑन कॉम्पोजिशन ऑफ एनजीटी। तो एनजीटी क्या है, इसका कॉम्पोजिशन क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है, ये देख लीजिएगा। ठीक है, मूविंग फॉरवर्ड पेज नंबर फोर, लेट अस लुक एट पेज नंबर फोर। नो, दिस इज नॉट इम्पोर्टेंट फॉर योर प्रिलिम्स और यूपीएससी। नहीं, ये भी एग्जाम इम्पोर्टेंट नहीं है एग्जाम के लिए। नेक्स्ट पेज नंबर फाइव, नथिंग इम्पॉर्टेंट। पेज नंबर फाइव पर भी कुछ भी इम्पोर्टेंट नहीं है। नाउ द एडिटोरियल्स, एडिटोरियल में देखोगे अगर आप, ओवर हियर सस्टेनिंग द ड्राइव, एंथुसियाज्म फॉर वैक्सीनेशन मस्ट बी सस्टेन्ड इनफ फॉर पीपल टू टर्न अप फॉर बोथ शॉट्स। सो राइट नाउ 3 days into the second phase of vaccination drive, there appears to be palpable enthusiasm among senior citizens, which senior citizens are the focus of this exercise. About 8.4 lakh beneficiaries above 60 have been vaccinated so far, as have 1.4 lakh over 45 with comorbidities. By comparison, when the first phase began for healthcare workers, data as on Jan 18 showed that 3.8 lakh beneficiaries were inoculated. Thus, the uptake in initial days of second phase seems marginally better. Right? So, you just have to go through the news. This is regarding the enthusiasm shown by the citizens to participate in this vaccination drive and how government is going to maintain this enthusiasm throughout the different phases of shots that the citizens have to undergo. Okay, so isko sirf read karna hai. You have to just read it. No need to make any notes. Just read about the mindset of the citizens and mindset of the government in carrying out this vaccination drive. Then the next editorial, distressed sale of national assets is unwise. Again, you just have to read it, because देखो यहाँ पर ये opposition की तरफ से है, तो इसको read करना जरूरी है. It's important to read it because it's analytical in nature. Okay? तो इसको आपको पढ़ना है. Despite arbitration, tug of war, mutual settlement is key. Again, GS paper 3 के लिए this is important. ठीक है, this one is important. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है जीएस पेपर वन के लिए, बिकॉज अभी रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट आस्क्ड अ रेपिस्ट दैट इफ ही विल बी विलिंग टू मैरी द गर्ल दैट ही रेप्ड. ठीक है, तो इसके ऊपर ये पूरा एडिटोरियल है जीएस पेपर वन, सोसाइटी, यू हैव टू स्टडी इट. ओके, देन प्रिजर्विंग विद आवर मार्शियन फैंटेसीज, अगेन जीएस पेपर थ्री, यू हैव टू रीड इट, गो थ्रू इट. इट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर इंटरव्यू, ये इंटरव्यू के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट होगा. The perils facing Britain, again, the Brexit के बाद जो UK ने force किया है, UK may be forced to come to grips with the limitation it had managed to surmount in the past when it exited Brexit. So again, GS paper 2 के लिए this is important. Okay, climate and consciousness, again GS paper 3, this is very important. Okay, now coming on to the next page, page number 8. यहाँ पर ज़्यादा कोई खास news है नहीं. Over here we do not have much of the important news. Page number 9, yes, over here, this one, ये आपके prelims के लिए बहुत important है, very important for prelims. 14 Trojan found in servers. So a report which is prepared by Maharashtra cyber cell on possible cyber attack that caused power outage in Mumbai and parts of MMR. They have found that 14 Trojan programs had entered the Maharashtra State Electricity Transmission Company servers. So what is Trojan? Trojan horse या Trojan क्या होता है? एक malware होता है. Trojan सारा malware. ठीक है, this is a malware which is often distinguished as a legitimate software and it's a program that generally impairs the security of a system. So ये जो cyber thieves होते हैं ना, वो इस तरीके के program malware को use करते हैं hack करने के लिए. ठीक है, तो ये आपको पढ़ना जरूरी है. All right. Now the next important article that you have to study is
फील्ड ट्रायल्स फॉर सेंसस एनपीआर टू बिगिन सून. इसके अंदर ये न्यूज इंपॉर्टेंट नहीं है, बट सेंसस एनपीआर इज इंपॉर्टेंट. व्हाट इज सेंसस, व्हाट इज एनपीआर, हाउ द एक्सरसाइज इज कैरिड आउट, दैट इज इंपॉर्टेंट फॉर जीएस पेपर टू. ओके, ऑल राइट. नाउ नेक्स्ट, वी डू नॉट हैव मच ऑफ द न्यूज ओवर हियर. यहाँ पर ज्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज नहीं है. यहाँ पर एनएचआरसी के बारे में जरूर पढ़ लीजिएगा. व्हाट इज एनएचआरसी, व्हाट इज इट्स कॉम्बिनेशन कॉम्पोजिशन. नाउ द नेक्स्ट इज वैक्सीन कैन बी टेकन 24/7 से सेंटर. दिस इज नॉट इम्पॉर्टेंट फॉर यूपीएससी, बट यू शुड गो थ्रू इट. ठीक है, इसके इसको पढ़ लेंगे तो सही रहेगा. दिस इज फॉर योर जर्नल अंडरस्टैंडिंग, फॉर योर जर्नल अंडरस्टैंडिंग ऑफ हाउ वैक्सीनेशन ड्राइव इज वर्किंग राइट नाउ. ओके, तो ये तो आपको पेज वन से यू हैव टू स्टडी दिस. पेज वन पे थी ये न्यूज. ओके, ऑल राइट. नेक्स्ट, कोई ज्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज हमारे पास यहाँ तो नहीं है. ऑन पेज नंबर 13 ऑल्सो वी डू नॉट हैव मच ऑफ न्यूज. यस, ओवर हियर जीएस पेपर टू. व्हाट इज एंटी डंपिंग टैक्स, दैट यू हैव टू स्टडी. जीएस पेपर थ्री के लिए इंपॉर्टेंट है एंटी डंपिंग टैक्स. ओके, कमिंग ऑन टू द इकोनॉमी सेक्शन. वी डू नॉट हैव मच ऑफ न्यूज इन द इकोनॉमी सेक्शन ऑल्सो. यहाँ पर भी कोई ज्यादा खास न्यूज नहीं है. चलो, सो दिस वॉज ऑल फॉर टूडे. ये आपको इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स थे जो पढ़ने थे. दीज वर द इम्पॉर्टेंट आर्टिकल्स दैट यू हैव टू गो थ्रू. ठीक है, आई हैव टोल्ड यू. सो ऑन पेज नंबर वन वी हैव थ्री आर्टिकल्स टू स्टडी. पेज नंबर वन पे तीन आर्टिकल्स हैं. ऑन पेज नंबर टू यू हैव नो आर्टिकल्स टू स्टडी. पेज नंबर थ्री यू हैव वन एंड टू टॉपिक्स टू स्टडी, नॉट आर्टिकल्स बट टॉपिक्स दैट यू हैव टू स्टडी, कोविन एंड एनजीटी. देन पेज नंबर फोर पे भी कुछ नहीं है. पेज नंबर फाइव पे भी कुछ नहीं है. ऑन पेज नंबर फाइव ऑल्सो वी हैव नथिंग. पेज नंबर सिक्स पे यू हैव टू स्टडी 1, 2, 3, 4, 5, 6 आर्टिकल्स एंड दैट टू यू हैव टू अंडरस्टैंड दम. आपको इसको समझना है. ठीक है, नो नीड टू रटोफाई इट और क्रैम इट. यू हैव टू अंडरस्टैंड दम एनालिटिकली. देन ऑन पेज नंबर एट वी डू नॉट हैव एनीथिंग टू स्टडी. पेज नंबर एट पे नहीं है कुछ भी. पेज नंबर नाइन पे सेंसस एनपीआर एंड ट्रोजन्स, दीज टू टॉपिक्स आर्टिकल्स यू हैव टू स्टडी. देन ऑन पेज नंबर 10 वी हैव नथिंग. अगेन पेज नंबर 10 पे सिर्फ एक ही आर्टिकल है जो पेज 1 से कॉन्टिन्यूड है. एंड दिस इज ऑल दैट यू हैव टू स्टडी फॉर टुडे. ये आर्टिकल्स हैं जो आपको आज के लिए पढ़ने हैं. आई होप यू एंजॉयड दिस सेशन. दिस इज जस्ट टू मेक यू अंडरस्टैंड हाउ यू हैव टू गो थ्रू द न्यूज पेपर. ठीक है, कैसे न्यूज पेपर पढ़ना है, हाउ टू फिल्टर द न्यूज पेपर, हाउ टू स्टडी इट, ओनली दैट मच इज इम्पॉर्टेंट. क्लियर? चलो, सो ऑन दिस नोट वी आर रैपिंग अप दिस सेशन. इसी नोट पर हम ये सेशन रैप अप करते हैं. थैंक यू एवरीवन फॉर पार्टिसिपेटिंग इन द क्लास एंड मेक श्योर दैट यू ऑल्सो यू नो जॉइन द अनअकैडमिक कॉम्बैट विच इज इंडियाज बिगेस्ट प्री स्कॉलरशिप टेस्ट फॉर यूपीएससी सीएससी एग्जाम्स गोइंग टू बी कंडक्टेड ऑन 7th of March 2021 11 AM in the morning.